हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है आनंद, आप देख रहे हैं दी सिलेक्शन पॉइंट। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं इलाहाबाद हाई कोर्ट, जो आपका ग्रुप सी का एग्जाम हुआ था, जिसके लिए मैंने कल आपको कट ऑफ प्रिडिक्ट करी थी। मैंने कहा था इतनी कट ऑफ जाएगी। वीडियो को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया आपने। आपने ये बताया कि हाँ, जो मैं कह रहा हूँ उसमें सच्चाई है। इसी को लेकर कुछ लोगों के मेरे पास कमेंट आए हैं, जिनमें ये पूछा गया है कि सर टाइपिंग नहीं आती, बिल्कुल नहीं आती, क्यों नहीं आती। कह रहे हैं सर मैंने कुर्ती देव पर सीख रखी थी, ठीक है ना, एक फॉन्ट होता है कृति देव, ठीक है ना। कहा मैंने इस पर सीख रखी है। एग्जाम में ये बोला जा रहा है कि आपसे मंगल पर कराई जाएगी। कुछ लोगों का तो ये भी कहना है कि सर वहां कृति देव और मंगल दोनों मिलते हैं। आप बिल्कुल सही है, यहाँ आप गलत नहीं है। एग्जाम के अंदर कृति देव और मंगल दोनों मिलते हैं, लेकिन ऐसा क्या है जो परेशान कर रहा है। क्यों आपको इस वीडियो को पूरा देखना चाहिए, एक एक करके सारे स्टेप समझा रहा हूं, पूरी समझ लो। सबसे पहले तो इलाहाबाद हाई कोर्ट, आपको पता है ग्रुप सी की वैकेंसी है जिस पर हम लोग बात कर रहे हैं ना। एज ऑलवेज हम ऊपर लिखते हैं ना, सबसे पहले हम किस पर बात कर रहे हैं समझो। देखो क्या होता है, सबसे पहले आपका एक रिटन एग्जाम हुआ। रिटन एग्जाम के अंदर 100 नंबर का क्वेश्चन पेपर था, जिसकी कट ऑफ प्रेडिक्ट कर दी गई। अब क्या होगा, सेकंड स्टेज पर होगी टाइपिंग, ठीक है। टाइपिंग के दो चरण हैं। पहला चरण है आपका हिंदी टाइपिंग का, ठीक है, और दूसरा चरण है इंग्लिश टाइपिंग का, ठीक। हिंदी टाइपिंग के लिए आपको 25 WPM चाहिए। WPM का मतलब है वर्ड पर मिनट चाहिए। ऐसे ही इंग्लिश के लिए आपको 300 WPM चाहिए। 300 WPM मतलब 300 वर्ड। यहां ये बताया गया है, नोटिफिकेशन आपको साइड में दिखा दूंगा। यहां ये बताया गया है कि जब इंग्लिश का आप टाइप करेंगे, हिंदी का टाइप करेंगे, तो आपको अप्रोक्सीमेट 250 वर्ड का पैसेज मिलेगा, पैराग्राफ मिलेगा। जब आप इंग्लिश टाइप करेंगे तो आपको अप्रोक्सीमेट 300 वर्ड का पैसेज मिलेगा वहां पर। ये भी क्लियर हो गया। अब इसका मतलब ये है कि अगर 25 WPM चाहिए, 250 वर्ड मिल रहा है, इसका मतलब आपको कितने मिनट टाइप करना होगा, 10 मिनट टाइप करना होगा। बिल्कुल सही है, 10 मिनट टाइप करना होगा। 10 मिनट आपको टाइप करना होगा। 25 वर्ड पर मिनट से 10 मिनट टाइप करना होगा, 30 वर्ड से 10 मिनट टाइप करना होगा। देन इसके अलावा इंग्लिश जो आपकी हिंदी टाइपिंग है, इसके लिए 25 मार्क्स हैं, और जो आपकी इंग्लिश टाइपिंग है इसके लिए भी 25 मार्क्स हैं। तो अगर मैं आपसे कहूं कि ये जो आपका टाइपिंग है ये टोटल कितने मार्क्स का है, तो टाइपिंग आपका 50 मार्क्स का है। कम से कम कितना स्कोर करना है, देखो ये लिखा हुआ है कि आपको तभी काउंट किया जाएगा जब आप हिंदी में कम से कम 10 नंबर आप लेकर आए, और जब आप इंग्लिश में कम से कम कितने नंबर लेकर आए, 10 नंबर लेकर आए। मतलब आपको 10 नंबर की टाइपिंग करनी ही करनी है। कहेंगे सर ये 10 नंबर कैसे मिलेंगे, देखो 250 वर्ड है, 25 नंबर के लिए काट दो 10 वर्ड। एक एक की वैल्यू कितनी आ रही है, 10 वर्ड। नंबर कितने मिल रहे हैं, 10। सॉरी, इधर लगाओ इधर लगाओ। मतलब आपको कितना टाइप ही करना पड़ेगा, आपको यहाँ 100 वर्ड तो मिनिमम टाइप करना ही पड़ेगा। बहुत अच्छे से समझ लेना, ऐसा कोई नहीं सिखाएगा आपको। 100 वर्ड आपको करने ही करने हैं। 100 वर्ड छोड़ो, आप 250 के 250 करके आओगे, बस वीडियो देखो कैसे। टाइपिंग 50 नंबर की, सर कितने ले आए। आपको लगता है 20 नंबर लाके सिलेक्शन हो जाएगा, तो आप गलत हैं। 30 नंबर लाके सिलेक्शन हो जाएगा, गलत है। क्योंकि यहाँ लोग 45 से 50, 45 से 50 छोड़ो, 48 तो लाएंगे ही लाएंगे। क्यों, कोई मुझसे कहे आपको टाइपिंग आती है, मैं कहूँगा हाँ आती है। किस फॉन्ट पे कराओगे, चाहे जिस फॉन्ट पे करा लो। ऐसे ही जो लोग एग्जाम के अंदर बैठे हैं उनमें बहुत कम लोग ऐसे होते हैं, ऑलमोस्ट आप मान लो 60% लोग ऐसे होते हैं जिनको टाइपिंग आ रही होती है, 40% लोग ऐसे होते हैं जिनको टाइपिंग नहीं आ रही होती, जो ये वीडियो देख रहे हैं। तो इस वीडियो को अगर आपने ठीक से देखा तो आपको ये पता चल जाएगा कि आप टाइपिंग कर लोगे। जितना बता रहा हूं उतना करो, जितना आज के वीडियो में बताऊंगा उतना कर लेना, जितना कल के वीडियो में बताऊंगा उतना कर लेना। टाइपिंग आ जाएगी आपको, बिलीव मानो आपको टाइपिंग आ जाएगी, ठीक है ना। मैंने की है, मैं आपको बता दूंगा क्यों। क्योंकि अभी आप ये मान के चलो फैब से पहले आपका टाइपिंग एग्जाम नहीं होगा, रिजल्ट नहीं आएगा, टाइपिंग रिजल्ट ही नहीं आएगा फैब तक। कम से कम ये जाएगी वैकेंसी, आप मान के चलो मार्च में रिजल्ट आएगा मिनिमम, मैं बोल रहा हूँ। या फिर चलो ठीक है, फैब मान लो, फैब मार्च मान लो, आ जाती है, फिर भी आपके पास 2.5 मिनट में टाइपिंग आ जाती है। सिखा दूंगा टाइपिंग, ठीक है।
बिलीव करो। तो 45 से 48 नंबर यहाँ चाहिए। तो 45 से 48 चाहिए, मतलब टाइपिंग आपको पूरी करनी पड़ेगी। 250 वर्ड का पैसेज आएगा, आपको 250 वर्ड पूरे टाइप करने पड़ेंगे। 300 वर्ड का पैसेज आएगा, 300 करने पड़ेंगे। अभी जब मैं पिछले 6-7 महीने से टाइपिंग नहीं कर रहा हूँ, ऑलमोस्ट 6-7 महीने से मैंने टाइपिंग नहीं की है, बिल्कुल नहीं करी है ना, कभी कभार भले कीबोर्ड देख लिया हो, टाइपिंग नहीं करी है। तब मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर मैं इंग्लिश टाइप करने बैठूंगा, मेरी कम से कम 45 की स्पीड आएगी। 45 मिनिमम है स्पीड। कभी अगर आप लोगों का मन हुआ तो मैं आपको लाइव करके दिखा दूंगा, टाइप करके दिखा दूंगा, ठीक है ना। मिनिमम 45 की स्पीड आ जाएगी मेरी। सेम चीज हिंदी में है, 40 से 42 की स्पीड मेरी आज भी है। हिंदी जब टाइप करने बैठता हूँ 40-42 स्पीड आती है मेरी, ठीक है। डरा नहीं रहा हूँ आपको, ये डराना नहीं है, ये समझाना है करना क्या है आपको। तो सबसे पहले आपको ये समझ आ गया कि यहाँ 45 नंबर चाहिए। 45 तभी आएंगे जब आपको दोनों टाइपिंग अच्छे से आ रही होंगी। क्लियर हो गया। अब बात करते हैं कि इस बार आयोग ने किस पर टाइपिंग कराने का फैसला किया है। तो देखो, आपको साइड में एक पट्टी दिख रही होगी जिसमें ये लिखा हुआ है, मैं मार्क कर दूंगा उसको, जिसमें ये लिखा हुआ है कि इस बार की जो टाइपिंग है वो केवल और केवल मंगल फॉन्ट पे कराई जाएगी। किस पर कराई जाएगी? केवल और केवल मंगल फॉन्ट पे कराई जाएगी। ओनली मंगल फॉन्ट। मंगल फॉन्ट में भी एक चीज लिखी हुई है कि केवल इंस्क्रिप्ट लेआउट, इंस्क्रिप्ट पे। तो अगर आप मंगल में भी कोई और कर रहे हैं तो नहीं काम बनेगा, ठीक है ना। मंगल में भी कई सारी होती हैं। आपको कौन सा फॉन्ट सीखना पड़ेगा? आपको इंस्क्रिप्ट सीखना पड़ेगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है इस बार। तो आपको ये बता दिया गया कैसे होगा। एक चीज और है, जो टिप्स होती हैं उनको बहुत कायदे से समझना चाहिए, क्योंकि वो सीखा हुआ है। जैसे मैं जब टाइप करता हूँ, ठीक है ना, मैं जब टाइप करता हूँ तो मैं बैक स्पेस निकाल देता हूँ अपने कीबोर्ड का। जो आपका बैक स्पेस होता है ना, अभी तो कीबोर्ड अंदर रखा हुआ है, दिखाएंगे। मैं क्या करता हूँ, उस कीबोर्ड के बैक स्पेस को निकाल देता हूँ। क्यों? क्योंकि जब बैक स्पेस हम लेते हैं तो हमारी स्पीड कम होती है। समझे रहना इस चीज को। बैक स्पेस अगर आप ज़्यादा यूज़ करते हो तो आपकी स्पीड कम होती है। और सबसे पहले आपको काम करना है स्पीड बढ़ाने पर। गलतियाँ अपने आप कम हो जाएंगी जब आपकी उंगलियाँ जान जाएंगी उन्हें कहाँ जाना है, तब गलतियाँ कम हो जाएंगी, ठीक है ना। तो गलतियों के बारे में टेंशन लेना बंद करो। और रही बात अब सर सीखेंगे कैसे, ठीक है ना, तो फिलहाल एक काम करते हैं, आज के लिए इतना ही रखते हैं। टाइपिंग कैसे करनी है, कैसे टाइपिंग आपको आएगी, ठीक है ना, उसके लिए एक अलग से वीडियो बनाते हैं, कल बनाते हैं। ओके, आज थोड़ा सा लेट हो जाएगा, कल बनाते हैं उसके लिए वीडियो। कल की वीडियो में मैं क्या बताऊंगा आपको, आपको ये बताऊंगा कि आप अगर अभी कीबोर्ड नहीं खरीदे हो तो कौन सा कीबोर्ड लेना चाहिए आपको। उसके बाद एक सॉफ्टवेयर भी दूंगा मैं आपको, ठीक है ना, एक सॉफ्टवेयर भी दूंगा मैं आपको। टेलीग्राम चैनल पर मैं सॉफ्टवेयर दूंगा, उस सॉफ्टवेयर पर टाइपिंग शुरू करवाऊंगा। और कुछ और सजेशंस होंगे मेरे, वो भी मैं दूंगा, जिसके बाद आप टाइपिंग करना शुरू करेंगे। और आप आने वाले 1 से 1.5 महीने के अंदर इतनी इंप्रूवमेंट देखोगे अपने अंदर जितनी आपने सच में कभी नहीं देखी होगी, ठीक है। तो ज़्यादा वेट नहीं कराऊंगा, कल वो वीडियो मैं आपको दे दूंगा। आज कई सारे मल्टीपल वीडियो हो गए हैं तो थोड़ा सा लेट हो जाएगा, ठीक है। इसलिए जल्द मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। और हाँ, इसके रिगार्डिंग अगर कोई आपका रह गया है कोई भी डाउट तो आप मुझे पूछ सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन के नीचे दिख रहा होगा, यहाँ साइड में दिखेगा आपको, ठीक है, आप पूछ सकते हैं। थैंक यू, बाय बाय।